नमस्कार जी। आज हमारे पास सोनी की एलईडी आई है। इसका मॉडल नंबर ये है, ये आप देख सकते हैं 40EX520। ठीक है, ये एलईडी कस्टमर कहता है ऑन हो रही है, इसके अंदर इसके HDMI पोर्ट नहीं चल रहे। मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए ये एलईडी ऑन हो रही, सब कुछ हो रहा है, इसके HDMI पोर्ट कोई भी नहीं चल रहा, कस्टमर का कहना है। बाकी हम पहले टेस्टिंग करेंगे, इसको चला कर देखेंगे HDMI अपनी लगा के। उसके बगैर अगर दिक्कत अंदर है तो उसको खोल के देखते हैं। इसका HDMI पोर्ट कोई भी काम नहीं कर रहा। अब इसको हम खोलते हैं, देखते हैं। हमने टीवी को खोल लिया है। सबसे पहले हम इसके पोर्ट क्लीन करेंगे, जितने इसके पोर्ट हैं सभी को क्लीन कर देंगे। इसके बाद हम चेक करते हैं। कस्टमर ने कहा है उसको एक या दो HDMI चलने चाहिए। उसने फायर स्टिक लगानी है इसमें। अब देखते हैं कितने चल पाते हैं। इसको सबसे पहले क्लीनिंग करते हैं। सबसे पहले हम इसके साइड वाले पोर्ट से क्लियर करेंगे और ऊपर वाले क्लियर करेंगे। हमने थिनर लगाया है, थिनर के साथ हम पोर्ट क्लियर करेंगे। अच्छे से इसको क्लीन करना है कॉटन के साथ, जितनी भी डस्ट बंद कर जाए बाहर। उसके बाद अगला भी पोर्ट क्लियर करेंगे, क्लीन करेंगे अच्छे से इसको। सभी पोर्ट को अच्छे से क्लीन कर लेंगे। कॉलर के ऊपर हमने थिनर लगाया हुआ है। इसी तरह साइड वाले भी अच्छे से क्लीन करेंगे। उसके बाद हम इसको एक बार ऑन करके देखेंगे, चला के देखेंगे। हमने इसकी चौक की कॉन्टिन्यूटी अच्छे से चेक की है। कॉन्टिन्यूटी बोल रही है चौक ठीक है इसकी चौक्स, और इसके जैक को भी अच्छे से और क्लीन कर दिया रेगमार वगैरह से, रेगमार और ब्रश वगैरह कर अच्छे से साफ़ कर दिया है। और दोबारा चला के देखते हैं इसको। अब इसका HDMI 1 भी चल गया है। HDMI 1 चला है। अब सेकंड पे लगा के देखते हैं। ये HDMI 2 भी चल गया इसका। मैं आपको चेक कराता हूँ HDMI 2 का। ये देखिए, ये HDMI 2 3 पे लगा के देखते हैं पुलिस को। इसमें ये है कि इसको जो भी लगाएंगे बॉक्स बंद हो चालू होगा। स्टैंड टाइप का ऐसा बॉक्स, इसको दोबारा ऑन करना पड़ता है। 3 भी चल पड़ा इसका HDMI 3।
और भी टेस्ट कर लेते हैं साथ में इसका। आटा भाई में आ गया बॉक्स। और भी चल पड़े, सारे फोटोज से चल पड़े हैं एक्चुअली में। थैंक यू गाइस, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और भी अच्छी जानकारी के लिए। थैंक यू वेरी मच। देखिए गाइस, आप देख सकते हैं इसके HDMI में प्रॉपर वर्किंग कर रहे हैं। वीडियो आप देख सकते हैं। थैंक यू वेरी मच।